तुम्हारी प्रॉब्लम भी जानते हैं और उसका सॉल्यूशन भी है हमारे पास। क्या मतलब? तुम्हारी बहन के इलाज के लिए पैसे जमा हो जाएंगे, उनका इंतजाम कर दिया है। तुम फिक्र मत करो। ये सब क्यों कर रहे हैं आप लोग? हम तुम पर कोई एहसान नहीं कर रहे, बल्कि तुम भी हमारे लिए कुछ करने वाले हो। इसलिए आप लोग फोन कर रहे हैं। हाँ, सही बच्चा। फोन करवाइए क्या? अभी कुछ देर पहले मेरी भी रूम में 1 लाख रुपए की मदद दी थी। अच्छा, क्या करना होगा मुझे? वक्त आने पर मुझे पता लग जाएगा। पहले तुम अच्छे से अपनी बहन का इलाज करो, जल्दी से जल्दी उसका इलाज करो। और हाँ, उसके बाद